अरे ये लो चुटकी बेटा, तुम्हारे लिए आज मैं फलूदा बना के लाया हूँ बड़े मजे का। अरे दादाजी, आपको पता है मुझे फलूदा पसंद नहीं है, प्लीज आप मुझे पैसे दे दें। अच्छा बेटा ये लो 20 रुपए ले लो और जाके दुकान पे जाके कुछ ठूस लो। धन्यवाद दादाजी। आज तो दुकान पे जल्दी आ गई हूँ। दुकान पे चीजें ज्यादा देर पड़ी रहे तो वो खराब हो जाती हैं, इसलिए उनको ठूस लेना चाहिए। दीदी क्या ठूस रही हैं आप? मुझे एक मैगी का पैकेट दे दें। अच्छा बेटा, देती हूँ। दोस्तों, जब तक मैं ये स्टिक खाती हूँ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। मेरा चैनल बहुत वीक है, प्लीज दोस्तों मुझे आपकी सपोर्ट की जरूरत है। ये लो बेटा एक मैगी का पैकेट। वाह आंटी, ये इधर ही बना दें ताकि मैं मजे मजे से खा लूँ। अच्छा बेटा, मैं अभी गर्म पानी डालती हूँ। ये लो। वाह, ये तो तैयार हो गया, मैं मजे मजे से खाऊंगी। वाह।